अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होपफुली आप सब खैरियत से ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। एक नया दिन और नया व्लॉग। आज का मौसम देखें कितना ठंडा है। मतलब तो 3 दिन से तो मौसम आंख मिचौली बादल खेल रहे हैं। ना बारिश हो रही है ना धूप हो रही है, बस बादल आते हैं, अच्छा खासा खेल खाल के गरज के ना चले जाते हैं, बस बरसते नहीं हैं। बस ये ना हम लोगों के अमाल ही हैं जो बारिशें नहीं हो रही। तो बस अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह पाक रहमत की बारिशें फरमाएं, ताकि ये जो खुश्क सर्दी है ये भी ख़त्म हो, और खुश्क सर्दी की वजह से जो बीमारियां फैली हुई हैं ना ये भी ख़त्म हो जाएं। आज के इस व्लॉग में मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी एक आसान और मज़ेदार सी रेसिपी, यानी कि पकौड़ा चिप्स की रेसिपी शेयर करूँगी। सिर्फ एक आलू भी है ना अगर आपके घर में, और कुछ भी खाना नहीं बना हुआ, आप मज़ेदार से ये पकोड़ा चिप्स बनाएं और नान लेके आएँ, नान के साथ ये पकोड़े खाएं। नान पकोड़े तो वैसे भी बहुत मशहूर हैं, तो इसको बनाना भी बहुत आसान है। और अपनी खुशियाँ शेयर करूँगी आपके साथ, क्योंकि आप ही तो मेरी फैमिली है, मेरी यूट्यूब फैमिली। पकोड़ा चिप्स की रेसिपी पहले शेयर करती हूँ, क्योंकि व्लॉग में अगर कोई रेसिपी ना हो तो उस व्लॉग का मज़ा नहीं आता। यहाँ पे सबसे पहले मैंने 2 से 3 आलूओं को चिप्स की शेप में ना कट कर लिया था बड़े स्लाइसेस में। फिर उसमें मैंने कुछ स्पाइसेस ऐड की हैं। बेसिक स्पाइसेस हैं, इसमें मैंने नमक शामिल किया है, हस्बे ज़रूरत आधी चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, और बिल्कुल चुटकी से मैंने हल्दी शामिल की है जस्ट फॉर द कलर। और फिर इसमें मैंने 3 चम्मच बेसन के शामिल किए। इसको अच्छी तरह से पहले हाथों की मदद से मिक्स करना है। पहले इसमें पानी नहीं डालना, क्योंकि आलू जो होते हैं वो ख़ुद भी थोड़े वाटरी से होते हैं। तो बस इसको अच्छी तरह से पहले हाथों से मिक्स करना है। फिर अगर बेसन ज़्यादा है, मतलब बेसन सही से नहीं मिक्स हुआ, तो फिर उसमें बिल्कुल 1 चम्मच के बराबर इसमें पानी ऐड करना है। ज़्यादा पानी नहीं शामिल करना, वरना वो फिर बहुत अजीब से पकोड़े वाली शेप आ जाती है। तो यहाँ पे मैंने 1 चम्मच सिर्फ पानी ऐड किया और इसको अच्छी तरह से मिक्सअप किया। फिर यहाँ पे साथ ही ना मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था। इस मिक्सचर को ज़्यादा देर आपने छोड़ना नहीं है, क्योंकि आलू हो गए, इस तरह की जो सब्जियाँ होती हैं ना पानी छोड़ देती हैं, जिसकी वजह से फिर हमारा जो बैटर हम लोगों ने तैयार किया होता है वो ज़्यादा वाटरी हो जाता है। अब आगे रमज़ान शरीफ भी आ रहे हैं, तो इस रेसिपी को आप सेव कर लें। जब भी आप पकौड़े बनाएं उसका बैटर ज़्यादा देर तक मत रखें, और बेसन ज़्यादा ऐड ना किया करें। अगर जब बेसन हम ज़्यादा ऐड करते हैं ना, तो इसकी वजह से हमारे जो पकौड़े होते हैं वो क्रिस्पी और क्रंची नहीं बनते। बस अब गरम ऑयल में इनको करना है अच्छे से फ्राई, दोनों साइड से। सिर्फ मीडियम फ्लेम पे, हाई फ्लेम नहीं रखनी। हाई फ्लेम रखेंगे तो ऊपर से बेसन जो है वो जल जाएगा, अंदर से आलू कच्चे रह जाएंगे। और लो फ्लेम पे रखेंगे तो आलू जो है ना हमारे चिप्स हैं वो बिल्कुल सूख जाएंगे, यानी कि सूखे सूखे हुए चिप्स बनेंगे। तो बस मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे दोनों साइड से मैंने इनको किया था फ्राई। ये देखें लुक कितनी अच्छी आई है। तो बस अब इसको डिश आउट करेंगे, और डिश आउट करने के बाद ना इसको मैंने हॉट पॉट या किसी भी एयर टाइट कंटेनर में नहीं रखा, बस प्लेट में मैंने डाला है। जब हम इनको रखते हैं ना, हम हॉट पॉट में या किसी भी कंटेनर के अंदर इसको रख देते हैं, तो वो सैगी से हो जाते हैं, मतलब वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और उनका इतना मज़ा नहीं आता। तो बस ये प्लेट में मैंने निकाले हैं। साथ ही मैंने नान मंगवा लिए थे और नान के साथ ये सर्व किए। यकीन माने बहुत ही मज़े के क्रिस्पी और क्रंची पकौड़े चिप्स बन के ये तैयार हुए हैं। आजकल तो मौसम वैसे भी ऐसा है कि पकौड़ों का तो दिल करता ही है, तो आप भी एक दफ़ा लंच या डिनर में इस तरह के चिप्स बना के नान के साथ, रोटी के साथ सर्व करें, खाएं, देखें आपको कितना मज़ा आएगा। इस रेसिपी को भी लाजमी ट्राई कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। रेसिपी पसंद आ रही हो, व्लॉग अच्छा लग रहा हो, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। नान और पकौड़ों का कम्बो तो वैसे भी बहुत ही मशहूर है और मज़ेदार भी है, तो इसको लाजमी आपने भी ट्राई करना है। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने लास्ट व्लॉग में आप लोगों से शेयर किया था ना कि हुरायमा का टेस्ट है न्यू स्कूल में एडमिशन के लिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका टेस्ट क्लियर हो गया, उसका एडमिशन भी हो गया। बस वहाँ से अब दिया है उन्होंने सिलेबस प्रेप के लिए। अब ये देखें प्रेप का सिलेबस मैं आप लोग को जूम करके दिखाती हूँ। इतना मुश्किल और इतना ज़्यादा सिलेबस था, मुझे तो पहले खुद चक्कर आ गई। क्या पैक ऑफ 6 बुक्स ईच, और इस तरह से लिखा हुआ था। और फिर स्टेशनरी की लिस्ट आप देखें, मतलब कि ये सारी चीज़ें ना लेके स्कूल में सबमिट करवानी है पूरे साल के लिए। मैंने इस दफ़ा थोड़ी ना लालच कर ली थी, जब मैं रावलपिंडी से आ रही थी तो मैंने हुरायमा के लिए ना स्टेशनरी वहीं से ख़रीद ली थी। मैंने कहा चलो पेंसिल, रेज़र, शार्पनर, स्केल, कलर्स वगैरह यही चीज़ें ज़रूरत होती हैं, तो मैंने पूरे साल के लिए लेके रख गई। लेकिन यहाँ पे तो उससे भी ज़्यादा लंबी लिस्ट मिल गई थी, तो फिर मैंने अपने हस्बैंड से ही कहा, मैंने कहा आप जाके ले आए बाज़ार वगैरह से, क्योंकि मेरे से तो बाज़ार में चक्कर लगाने नहीं होते। बस फिर इस सिलेबस के अकॉर्डिंग ना वो सारा कुछ ले आए थे। यहाँ पे ये नोटबुक्स, यानी कि हम इसका एडमिशन हमने करवाया मॉडर्न एज में। मॉडर्न एज इस वक्त ना एबटाबाद का सबसे अच्छा और लीडिंग स्कूल जा रहा है। बहुत ही अच्छे, मतलब यहाँ के जो पढ़े हुए स्टूडेंट्स हैं ना वो काफ़ी काबिल हैं।
बहुत ही अच्छा इनका सिस्टम है और काफ़ी मतलब अच्छे रिव्यूज़ भी हैं इसके। मुझे काफ़ी लोगों ने इसको सजेस्ट किया था, लेकिन यहाँ पे एडमिशन बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से हुरैमा का एडमिशन यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे इसकी नोटबुक्स तो चलो वही थी, इंग्लिश उर्दू मैथ्स और डायरी थी ना नोटबुक, लेकिन उर्दू की ना यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, मतलब 2-2 बुक्स उर्दू की, इंग्लिश की, फिर इंग्लिश की आगे स्टोरी बुक्स भी, पैक ऑफ 6 था वो। और वो भी जो है ना 2 बुक्स तो बिल्कुल मिली नहीं, वो आउट ऑफ स्टॉक थी, तो उन्होंने कहा वो आपको 10 के बाद मिलेंगी। मैंने कहा चलो वो ले लेंगे। यहाँ पे आप मतलब हमारे लिहाज से तो ठीक था, लेकिन वही मैं अपने हस्बैंड से भी कही, मैंने कहा जब हम लोग प्रेप में थे तो ABC और 1-2 अलिफ बे के अलावा हम लोगों ने कुछ भी नहीं पढ़ा, और अब जो है तो प्रेप में ही इतना ज़्यादा सिलेबस होता है। अब ये देखें, मतलब ये नहीं कि सिर्फ स्कूल में, हर स्कूल में ऐसा चल रहा है ना, कंपटीशन का दौर है। तो जहाँ पे पहले थी ना हुरैमा, वहाँ पे भी जब उसकी बुक्स आई थी प्ले ग्रुप और नर्सरी के लिए, तब मुझे भी लगा था, मैंने कहा इतना ज़्यादा बर्डन बच्चों पे, लेकिन यह है कि चलो बच्चे भी कर लेते हैं। आजकल के बच्चों में पहले के बच्चों में काफ़ी फ़र्क है। तो बस ये थोड़ा टाइम देना पड़ता है, तवज्जो देनी पड़ती है, बच्चों की डाइट का ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि आजकल के बच्चे खाने में भी इतना ज़्यादा तंग करते हैं। तो जब वो हेल्दी फूड लेंगे नहीं तो वो कैसे इतना पढ़ पाएंगे और ऐसे सिलेबस को कवर कर पाएंगे। तो जो भी माएँ मुझे देख रही है ना, उन सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों की डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, चाहे वो प्ले ग्रुप पे है, ग्रेड 10 पे है या ग्रेजुएशन कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उनकी डाइट का बहुत ख्याल रखें। नट्स, फ्रूट्स और फ्रेश दूध वगैरह जो है ना, उनकी डाइट में लाजमी शामिल करें। बुक्स वगैरह तो मैंने आपको दिखा दी। तो अब ये थी स्टेशनरी की चीज़ें। मैं उसकी स्टेशनरी की चीज़ें देख के काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी, और जो चीज़ मुझे मेरे लिए एक्साइटमेंट का बाइस बनी, तो वो मैं आप लोगों के साथ क्यों ना शेयर करूं, ऐसा हो नहीं सकता। और नई किताबों की, नए बैग की ना खुशबू ही कुछ और होती है। तो मुझे ना वो अपना टाइम याद आ गया जब हम स्कूल में नई क्लास में जाते थे, तो नया बैग, नई बुक्स, तो वो जो खुशबू होती थी ना, वो बहुत ही मतलब ऐसी खुशबू होती थी कि वैसी खुशबू चाहे आप जो मर्ज़ी कर लो, वैसे खुशबू नहीं आपको आती। ये सारी चीज़ें देख के ना हुरैमा की एक्साइटमेंट का भी अपना ही लेवल था, यानी कि वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, और अपनी बुक्स तो दिन में वो 2-3 दफ़ा खोल के देखती है। लेकिन स्टेशनरी की चीज़ें उसको मैंने ज़्यादा दिन नहीं दी, क्योंकि इसमें प्ले डो भी था, पेंट्स भी थे, कलर्स भी थे, और मुझे ये था कि वो ख़राब कर देगी, और ये सारी चीज़ें जो है ना उसकी क्लास टीचर को हैंड ओवर करनी थी मैंने। बस अभी स्टेशनरी में भी उसकी 2-3 चीज़ें रहती थी, लाइक एप्रन रहता था, डिस्पोजेबल प्लेट्स, और एक और चीज़ थी ना, बस ये 3 चीज़ें स्टेशनरी की लिस्ट में भी रहती थी। तो वो मैंने कहा 10 के बाद इकट्ठी जाऊंगी, जब इसकी बुक्स भी लेनी होंगी तो एक ही दफ़ा मैं ये चीज़ें सारी ले आऊँगी, क्योंकि अभी इसका शूज़ रहते हैं, बैग रहता है, और लंच बॉक्स, वाटर बॉटल ये रहती हैं। तो यूनिफ़ॉर्म तो खैर वो भी स्कूल से ही देना था उन्होंने, तो वो भी आज ले आए थे। यूनिफ़ॉर्म में मैं आप लोग से शेयर करूँगी। ये थी सारी इसकी स्टेशनरी की आइटम, सारे फाइल कवर्स, और मतलब ये इनका मुझे नहीं पता ये किस मकसद के लिए, ड्राइंग के लिए क्या, क्योंकि ड्राइंग वगैरह के लिए तो अलहदा से नोटबुक्स भी उन्होंने मंगवाई थी, स्क्रैप बुक भी मंगवाई थी। अब पता नहीं इनका क्या फ़ंक्शन है, ये तो अब आगे चल के ही पता चलेगा। और यहाँ पे यूनिफ़ॉर्म देख के मुझे इतनी खुशी हुई ना, मैंने कहा शुक्र है वाइट कलर का नहीं है, क्योंकि वाइट कलर जब बच्चे वॉश करने के बाद मंडे को पहन के जाते हैं ना, यकीन माने सुबह तो साफ़ सुथरे पहन के जाते हैं, लेकिन जब वापस आते हैं ना, तो लगता ही नहीं है कि ये बच्चों ने आज धुला हुआ कपड़ा पहना है, तो इतने गंदे होते हैं। तो शुक्र है कि इस दफ़ा इसका यूनिफ़ॉर्म वाइट नहीं है। तो जनाब ये था मेरा आज का छोटा सा चुन्नू मुन्नू सा व्लॉग, जिसमें मैं आपने आपके साथ मज़ेदार सी क्रिस्पी और क्रंची पकोड़ा फ्राइज़ की रेसिपी भी शेयर की, और कुछ बातें शेयर की, कुछ सिलेबस अपनी बेटी का शेयर किया। होप यू लाइक इट।